अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे होंगे कि मेरे हाथ सारे गंदे हैं अचानक, क्योंकि पार्किंग में मेरी गाड़ी का टायर पंचर हो गया। तो ये फ़र्स्ट टाइम था कि मैं गाड़ी का टायर जो है वो चेंज कर रहा हूँ। तो मुझे भी इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि क्योंकि इसका टायर जो है वो दिखाएँ, ये यहाँ पे नीचे होता है, यहाँ से ऊपर से नहीं निकलता, नीचे होता है। और उसकी जो है वो मुझे भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि इसको निकालना कैसे है। तो इसके अंदर आपको आगे सीट के नीचे जो है वो सारे इक्विपमेंट मिलेंगे। ये टायर खोलने के लिए, टायर तो मैंने खोल लिया है, और ये जो दो चीज़ें हैं ये आपको टायर निकालने के लिए मिलेंगी। तो इसको आपने बड़े ध्यान से यूज़ करना है। मैं ऑलरेडी एक दफ़ा इसको अंदर फंसा चुका हूँ। अभी मैं आपको इसका तरीका दिखाऊँगा कि टायर को अभी निकालना कैसे, नीचे कैसे फेंकना है। तो ये दो चीज़ें हैं जी, ये देखिए, ये दो चीज़ें आपस में इस तरह करके आपने फंसा लेनी है अच्छे तरीके से। यहाँ पे ये चीज़ें आपने दोनों आपस में फंसा ली। फंसाने के बाद ये जो स्क्रू है ये आपने टाइट कर लेना है। ये आपने स्क्रू जो है टाइट करके, मैं पेचकस पे ये पाउच है जो आपको अगली गाड़ी के नीचे मिलेगा सीट के, और इसमें स्क्रू ड्राइवर नहीं है। तो आप अपनी गाड़ी में स्क्रू ड्राइवर भी ज़रूर रखें इस स्क्रू को टाइट करने के लिए। कुछ और मैं देखता हूँ अगर मिलता है। अच्छा जी, मेरी गाड़ी में स्क्रू ड्राइवर तो उन्होंने नहीं दिया, लेकिन ये चाबी दी हुई है 12 और 10 नंबर की। इससे आपने इसको ज़रूर पहले टाइट कर लेना है। अगर आप इसको टाइट नहीं करेंगे तो ये फंस जाता आगे और फिर निकलता ही नहीं। ये आपने टाइट कर लिया। टाइट करने के बाद आपको ये वाला रिंग चाहिए, ये वाला रिंग चाहिए। इस रिंग को आपने इस जो नेक्स्ट वाली है यहाँ पे आपने इसको ऐसे फंसाना है, अच्छे तरीके से। इसको आपने यहाँ पे ऐसे फंसा लिया, और दूसरा स्क्रू जो है वो आपने यहाँ पे भी टाइट करना है। ये याद रखिएगा, स्क्रू आपने ज़रूर टाइट करने, ऐसा नहीं कि स्क्रू को बगैर टाइट किए हुए आप कर लें। अगर आपने किया तो जैसे मैं फंसा हुआ हूँ 1-1.5 घंटे से, इस तरह आप भी फंस सकते हैं। तो ये मेरी वीडियो उन लोगों के लिए जो बेचारे अगर कहीं, क्योंकि मेरा तो टायर पार्किंग के अंदर हुआ है तो इतनी गर्मी नहीं है। रोज़ा हमने रखा हुआ है लेकिन इतनी गर्मी नहीं है। अच्छा, लेकिन अगर आप रोड पे इस तरह टायर पंचर हो जाए तो आपके पास ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन होगी कि इसके टायर कैसे निकालते हैं। तो ये पूरी सलाख हमने बना ली है। दोनों स्क्रू जो हैं हमने अच्छे तरीके से कस ली हैं। कसने के बाद ये वाली साइड, जो ये साइड है, ये आपने इधर दिखाएं, ये जो होल है, इस होल के अंदर ही टायर है, ठीक है। ये वाली आपने सलाख अंदर लेके जानी है, ये वाली सलाख, और इसको रखना है ऐसे, और इसको एंटी क्लॉकवाइज आप खोलते हैं। ये भी थोड़ा आप दरम्यान में से देना है, क्योंकि साइड में नहीं आ रहा। अभी अंदर फंस चुका है। अब इसको बिल्कुल दरम्यान में रखेंगे तो अंदर फंसेगा। रिंग फंसने के बाद ये यहाँ पे काफ़ी टाइम नीचे आ चुका है। तो फिर आप इसको दरम्यान में लेके जाएं। ये इसको खींच के देखेंगे ना, ये रिंग फंसा हुआ है। जब ये रिंग फंसेगा तो आपने इसको चलाना है।
अच्छा जी, बहुत मुशक्क़त के बाद कोई 1 घंटा हो गया मुझे लड़ते हुए, क्योंकि ये जो रिंग है वो आगे एक तो नज़र नहीं आती, अंधेरा है और उसके अंदर फंसता भी नहीं है। लेकिन 1 घंटा लड़ने के बाद आखिरकार में वो नज़र आ गया और टायर थोड़ा सा नीचे आ गया, बल्कि काफ़ी सारा आ गया, ख़त्म होने वाला है। और अभी वहाँ पे रोशनी भी लग रही है और ये इजी एक रिंग्स है, उसके अंदर इसको फंसाना लाजमी है। तो ये अब हो गया है, थोड़ा सा ही बाकी है। आप बस आपने ये याद रखना है, जो भी ये टोयोटा रश चला रहा है उसने ये याद रखना है कि यही साइड अगली साइड पे जाती है। काफ़ी सारे लोग भी हमें बताने आए कि यार ये नहीं जाएगी, क्योंकि कोई सेंस नहीं बनता ये आगे लेके जाने का। ये आगे लेके जाए, कुछ पेज वगैरह हो तो खुलने का सेंस बनता है, लेकिन ये तो कोई लॉजिक और सेंस नहीं है। पता नहीं इन्होंने कैसा सिस्टम बनाया है। लेकिन ये है कि अभी शुक्र है यहाँ पे लाइट लग रही है, और लाइट लग के आगे ऐसे रिंग सा बना हुआ है, उस रिंग में ऐसे ये लगता है तो उससे ये खुलता है। तो ये आप बिल्कुल रिंग के अंदर इसको फंसाएँ। अभी ये रिंग में फंसा है लाइट लगने की वजह से। और अगर खुदा खास्ता ये आपका किसी रोड पे अंधेरे में हो गया तो बस फिर आपने टायर चेंज कर लिया, फिर बहुत मुश्किल है। यदि टायर आ गया बिल्कुल नीचे, अल्लाह करे कि जी किसी का ऐसे अंधेरे में कोई इस तरह का हादसा ना हो, क्योंकि ये रश का टायर निकालना ही बहुत मुश्किल काम है। और अगर किसी अच्छा, भी अब दूसरा जो मरहला आता है उसमें ये है कि ये जो जंजीर है ये टायर के साथ लगी हुई है, अभी ये कैसे खुलेगी। मेरे ख्याल में अभी और हमें थोड़ा और नीचे करना पड़ेगा, क्योंकि वो जंजीर अभी तक टायर के साथ है। टायर ज़मीन पे आ गया लेकिन जंजीर नहीं आ रही। फिर आप रिंग में लेके जाएं। अच्छा जी, टायर खुल जाने के बाद आपके जो स्पेशल काम है, ये जंजीर है कभी भी नहीं निकलती ऊपर से, जितना भी आप कर लें। तो आपने इसको, ये जो रिंग्स है इसको ऐसे हैंड डालना है। ये तो पूरा जो है शीर लाने के मुतरादिफ है। इसको ऐसे हैंड करके नीचे से, और ये ऐसे आपने निकालना है ये। और ये निकालना बहुत मुश्किल काम है और आपको फुल लॉजिक से काम करना पड़ेगा। तो जिसके पास टोयोटा रश है वो मेरा भाई सीख ले। मेरी वीडियो आपके हेल्प में आती है, किसी एक बंदे को भी कोई सीख जाता है तो बहुत अच्छी बात है। जी फाइनली हमने टायर निकाल लिए, अभी टायर लगाते हैं। टायर खोलना है तो इसको जो आपकी स्टपनी है इसको फुल आपने ऊपर नहीं करना। उसके बाद जब आपने टायर लगाना है, क्योंकि इसकी हवा फुल होती है, तो इसको आपने फिर फुल ऊपर कर लेना है। ये दूसरा से हो गया। ये फिर दोबारा ऊपर होगा। ऐसे इसको जी 1.5 घंटे की तवील मुशक्क़त के बाद 3:30 बजे हम स्टार्ट हुए हैं। अभी 5 बज गए हैं। टायर चेंज हो गया है, लेकिन इशू क्या है वो मैं आपको दिखाऊंगा। इसके अंदर जो स्टपनी आती है, जो इसके अंदर प्रीफिक्स स्टपनी है, वो जो है वो इतनी, हालांकि मैंने उसको सही जगह पे लगाया था, लेकिन वो इतनी ऊपर नहीं लेके जाती कि हवा फुल भरे हुआ टायर इसमें लग सके।
तो इसमें जो हमने नया टायर लगाया है, ये देखें हमने इसकी भी हवा निकाली है। नया टायर निकालने के लिए भी इसकी हवा निकाली है, तो ये उसके अंदर फ्रेम के अंदर फिक्स आया तो फिर ये लगा। तो जी रोज़ा भी रखा हुआ था और हालत ऐसी टाइट हो गई है। हमको निकले थे शॉपिंग के लिए, लेकिन अभी इंशाल्लाह भी घर जाएंगे और फिर देखेंगे नेक्स्ट क्या होता है। तो अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी है और अभी मुझसे बोला भी नहीं जा रहा, ना लंबे वीडियो को नहीं करते, आपका बहुत शुक्रिया। अगर मैं वीडियो देखिए, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इसको शेयर करें। और अगर आपके पास भी टोयोटा रश है तो ये दिमाग में रख के चलें कि अगर आप किसी लॉन्ग रूट पे जा रहे हैं तो आपके पास इन्फॉर्मेशन तकरीबन हो, आपको पता हो कि मैंने टायर कैसे चेंज करना है। और बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच।